नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हिम्मत श्रीवास्तव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं सर्दी जुकाम के बारे में। दोस्तों, आजकल जो मौसम बदल रहा है, मौसम बदलने की वजह से काफ़ी लोग परेशान हैं सर्दी जुकाम से, खांसी से, और वायरल फीवर लोगों को हो रहा है, वायरल इन्फेक्शन हो रहा है। तो दोस्तों, निश्चित रूप से आपको घबराना नहीं है। और होम्योपैथिक में दोस्तों इन तरह की प्रॉब्लम्स के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। अगर होम्योपैथिक की दवाइयाँ लेते हैं तो निश्चित रूप से जो सर्दी जुकाम, खांसी और बुखार की जो समस्याएं हैं आपको, जो मौसम बदलाव की वजह से या अन्य वजह से हो रही हैं, वो निश्चित रूप से ठीक हो जाएंगी और कभी भी आपको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं आएगी। दोस्तों अपने जीवन शैली में बदलाव रखें, खान पान परहेज करें और साथ में होम्योपैथिक दवाइयों का सेवन करें तो निश्चित रूप से आपको फायदा मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको अचानक से बुखार होता है, अचानक से दिक्कत होती है, तो एक दवा हमारी होम्योपैथी की आती है एकोनाइट 200, जिसका उपयोग दिन में 2-2 बूंद 3 बार करते हैं तो निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा।